हे गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड मेडिसिन टॉक पर। मैं हंसिका और आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगी सिरप ग्रिलिंगटस के बारे में। मैं आपको बताऊंगी कि सिरप ग्रिलिंगटस पीने के क्या फ़ायदे हैं, इसका इस्तेमाल किस तरह की खांसी में किया जाता है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं और इसे कब, कैसे और कितनी मात्रा में लिया जाना चाहिए। ये सब जानेंगे, पर उससे पहले यही कहूँगी कि आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ से सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और यदि वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी ज़रूर कर दें। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं इसके प्राइस और पैकिंग के बारे में। तो कुछ इस तरह की कांच की बोतल में 100 ml की पैकिंग में 126 रुपए की एमआरपी में इस समय मार्केट में आपको किसी भी मेडिकल शॉप में ये आसानी से मिल जाएगी। वर्डेक्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड द्वारा इसको बनाया गया है। बात करें इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में तो इसमें पाया जाता है डेक्स्ट्रोमिथोरफेन हाइड्रोब्रोमाइड, क्लोरफेनेरेमाइन मैलेट, ग्वाइफेनेसिन, अमोनियम क्लोराइड। अब बात करते हैं इसको लेने के फायदे क्या क्या हैं। तो ग्रिलिंगटस सिरप एक एंटी एलर्जिक नॉन नार्कोटिक कफ सप्रेसेंट है जो मुख्यतः खांसी के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ये नाक, विंड पाइप और फेफड़ों से बलगम को कम करने में मदद करता है। इसमें मौजूद डेक्स्ट्रोमिथोरफेन हाइड्रोब्रोमाइड एक एंटीटसिव श्रेणी की दवा है। ये खांसी पैदा करने वाली एक्टिविटी को कम करता है और डेक्स्ट्रोमिथोरफेन सूखी खांसी को कम करने में मदद करता है। इसमें मौजूद क्लोरफेनेरेमाइन एक एंटी एलर्जिक का काम करती है जो बहती नाक, आंखों से पानी आना या छींक आना या खुजली होना जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत देती है। इसमें मौजूद गुआइफेंसिन हमारे शरीर में संक्रमण को दूर रखने में मदद करता है। ये एक एक्सपेक्टोरेंट है जो हमारे सांस की नली में जमे हुए कफ को बाहर निकालता है। इसमें मौजूद अमोनियम क्लोराइड भी एक एक्सपेक्टोरेंट का काम करता है और हमारी सांस की नलिकाओं को साफ रखने में मदद करता है, जिससे मरीज को सांस लेने में होने वाली परेशानी दूर होती है। ग्रिलिंगटस सिरप को सामान्य जुकाम, खांसी या एलर्जिक खांसी के लिए दिया जाता है। ब्रोंकाइटिस की प्रॉब्लम में भी सिरप ग्रिलिंगटस का इस्तेमाल किया जाता है। अस्थमा या सीओपीडी वाले मरीज में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। सर्दी या नाक जाम होना या नाक बहना जैसी स्थिति में भी इसको दिया जाता है। ये तो थे फायदे। अब बात करते हैं इसकी डोज के बारे में। सिर्फ ग्रिलिंगटस को अलग अलग एज और अलग अलग जेंडर के लोगों में अलग अलग डोज में दिया जाता है। नॉर्मली जो इसकी डोज है वो 1 चम्मच दिन में 3 से 4 टाइम दिया जाता है। 2 साल से नीचे वाले बच्चों में इसका इस्तेमाल ना करें। गर्भवती महिलाओं या स्तनपान कराने वाली महिलाओं में या फिर किसी क्रॉनिक डिजीज से पीड़ित मरीज में जिनकी दवाइयाँ चलती हों, उनमें इस सिरप का इस्तेमाल बिना डॉक्टर से पूछे बिल्कुल ना करें। इस सिरप के इस्तेमाल के साथ अल्कोहल का इस्तेमाल ना करें। इस सिरप में मौजूद इंग्रेडिएंट के साथ एलर्जी वाले लोग इसका इस्तेमाल ना करें। बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में तो दोस्तों वैसे तो इस सिरप के कुछ खास साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होते हैं। फिर भी कभी-कभी नौज़िया, भूख ज़्यादा लगना या फिर सुस्ती आना जैसे सिम्पटम्स दिखाई दे सकते हैं। तो दोस्तों ये तो थी छोटी-सी जानकारी सिरप ग्रिलिंगटस के बारे में। आई होप आप लोगों को पसंद आई होगी।